हो ना बच्चों, ये देखो बच्चों, यहाँ पे इतना सारा टॉयस, इतना सारा खिलौना, इतना सारा व्हीकल्स, वो भी मिट्टी में। ये देखो बच्चों, एक ही गड्ढे में इतना सारा टॉयस। ये देखो बच्चों, ओह माय गॉड, ये बच्चों देखो, ये देखो यहाँ पे कितना खिलौना है, कितना टॉयस है ना बच्चों। ये देखो बच्चों, यहाँ पे ट्रैक्टर है, यहाँ पे ट्रक है बच्चों, यहाँ पे हेलीकॉप्टर है, बहुत सारे टॉयस है बच्चों। बहुत गंदा हो गया बच्चों, ये देखो कितना गंदा हो गया ना बच्चों। ओह माय गॉड, चलो बच्चों, इसको हम क्लीन करते हैं पानी में, उसके बाद रोड से डैम को पार कराएंगे बच्चों, एक एक करके क्लीन करेंगे बच्चों। चलो बच्चों, सबसे पहले लेते हैं हम बच्चों, ये देखो बच्चों, ये तो बच्चों टैक्सी है बच्चों, टेम्पो बोलते हैं इसको। ये देखो कितना गंदा हो गया ना बच्चों, देखो साइड से कितना गंदा हो गया। चलो इसको पहले पानी में क्लीन करते हैं, फिर रोड से डैम को पार कराएंगे बच्चों, बहुत मजा आएगा बच्चों। चलो बच्चों, ओह माय गॉड, ये देखो कितना प्यारा हो गया ना बच्चों। इसको बहुत अच्छा से हम क्लीन किए हैं। चलो इसको रोड से डैम को पार कराएंगे, बहुत मजा आएगा बच्चों। उसके बाद एक एक करके सब कार को ले जाके क्लीन करेंगे बच्चों, बहुत मजा आएगा बच्चों। चलो बच्चों, देखते हैं बच्चों। ये देखो बच्चों, यहाँ पे और भी व्हीकल्स है बच्चों, और भी टॉयस है बच्चों, बहुत गंदा हो गया बच्चों। चलो बच्चों, इसको एक एक करके क्लीन करते हैं, फिर रोड से हमको पार कराएंगे बच्चों, बहुत मजा आएगा बच्चों। चलो बच्चों, उसके बाद देखते हैं कि हम कौन से कार को उठाते हैं। ये देखो बच्चों, यहाँ पे बहुत सारे टॉयस है बच्चों, देखो यहाँ पे बहुत सारे टॉयस है। हम सबसे पहले उठाते हैं ये देखो बच्चों, यहाँ पे है ट्रक। ओह माय गॉड, कितना गंदा हो गया ना बच्चों, देखो बहुत गंदा हुआ है। इसको पहले क्लीन करते हैं और इस पे लोड करेंगे कार को, छोटे छोटे टॉयस को लोड करेंगे। चलो पहले इसको क्लीन करते हैं। देख रहे हो ना बच्चों, कितना गंदा हुआ है, बहुत गंदा हुआ है बच्चों, बहुत गंदा हुआ है, पूरा मिट्टी लगा हुआ है बच्चों। इसको एकदम आराम से क्लीन कर रहे हैं बच्चों, ये देखो बच्चों, पूरा क्लीन हो रहा है बच्चों। इसको एकदम न्यू करना है बच्चों। उसके बाद इस पर लोड करेंगे और भी छोटे छोटे टॉयस को, और फिर रोड से हमको पार कराएंगे बच्चों। ये देखो बच्चों, ओह माय गॉड, ये देखो पूरा क्लीन हो गया, पूरा न्यू हो गया ना बच्चों। चलो बच्चों, इसको हम साइड में रखते हैं और फिर और भी टॉयस को लेते हैं। यहाँ पे देखो बच्चों, कितना सारा छोटा छोटा टॉयस है ना बच्चों, ये देखो कितना गंदा हुआ है। चलो इसको क्लीन करते हैं। माय गॉड, ये देखो कितना प्यारा हो गया ना। चलो इसको इस पे लोड करते हैं, फिर एक और टॉयस को लेते हैं बच्चों। ये देखो कितना गंदा हुआ है, इसको भी हम पहले क्लीन करते हैं, फिर रोड से हमको पार कराएंगे बच्चों। फिर इसको भी लोड करते हैं। ये देखो बच्चों, एक और टॉयस को लेते हैं। ये देखो बच्चों, ये देखो, ये तो फरारी है बच्चों, ये रेसिंग कार है। कितना गंदा हुआ है ना बच्चों, ये देखो पूरा क्लीन हो गया, न्यू हो गया ना बच्चों। चलो इसको हम तीनों को लोड करते हैं, फिर रोड से हमको पार कराएंगे बच्चों, बहुत मजा आएगा बच्चों। चलो बच्चों, देखते हैं।
ये देखो बच्चों, यहाँ पे इतना सारा व्हीकल्स अभी बचा हुआ है बच्चों, और देखो बहुत गंदा हुआ है बच्चों। देखो बच्चों कितना गंदा हुआ है, देखो बच्चों इतना मिट्टी लगा हुआ है ना, बहुत मिट्टी लगा हुआ है। देखो बच्चों बहुत मिट्टी लगा हुआ है। चलो बच्चों फिर इसको क्लीन करते हैं और फिर रोड से हमको पार कराएंगे बच्चों, बहुत मजा आने वाला है बच्चों। चलो बच्चों देखते हैं बच्चों। ये देखो ये जेसीबी है, ओ माय गॉड बच्चों कितना गंदा हुआ है ना बच्चों। ये देखो बच्चों जेसीबी बहुत गंदा हुआ है। चलो बच्चों इसको क्लीन करते हैं, फिर रोड से हमको पार कराएंगे बच्चों। चलो बच्चों देखते हैं बच्चों, बहुत मजा आने वाला है बच्चों। वाह बच्चों, ये देखो कितना क्लीन हो गया ना बच्चों, एकदम न्यू हो गया बच्चों। चलो बच्चों इसको रोड से डैम को पार कराएंगे, बहुत मजा आने वाला है बच्चों। चलो बच्चों देखते हैं बच्चों। वाह बच्चों, ये देखो बच्चों, ये भी रैम को पार कर गए बच्चों। इतने सारे व्हीकल्स रैम को पार कर गए बच्चों। चलो बच्चों और भी व्हीकल्स को लाते हैं, रोड से रैम को पार कराएंगे, बहुत मजा आने वाला है बच्चों। चलो बच्चों देखते हैं बच्चों। ओ माय गॉड बच्चों, देखो बच्चों यहाँ पे अभी इतना सारा व्हीकल्स अभी और भी बचा हुआ है। चलो बच्चों ये देखते हैं, यहाँ पे हमारा ट्रैक्टर है बच्चों। ये देखो ये ट्रैक्टर है बच्चों, बहुत गंदा हो गया है। चलो बच्चों इसको क्लीन करते हैं, फिर इस पर लोड करेंगे बच्चों। कितना गंदा हुआ है ना बच्चों, बहुत मिट्टी लगा हुआ है बच्चों, बहुत ज़्यादा मिट्टी लगा हुआ है। चलो बच्चों इसको क्लीन करते हैं और फिर इस पे और भी व्हीकल्स को क्लीन करके लोड करेंगे बच्चों। रोड से रैम को पार भी कराएंगे, बहुत मजा आने वाला है बच्चों। देखो बच्चों इतना क्लीन हो गया ना बच्चों, बहुत क्लीन हो गया। देखो बच्चों, चलो बच्चों और भी व्हीकल्स को लेते हैं, इसको पहले साइड में रखते हैं और व्हीकल्स को लेते हैं। ये देखो ओ माय गॉड, ये तो बतख है बच्चों, ये अपने बच्चे को लेके गिर गया है गड्ढे में। देखो बच्चों इसका बच्चा भी है, देखो बच्चों ये इसका बच्चा है और ये बतख है। इसको भी क्लीन करते हैं और फिर इसको लोड करेंगे, देखते हैं ट्रैक्टर पर लोड होता है कि नहीं लोड होता है। ओह माय गॉड, देखो बच्चों कितना क्लीन हो गया ना, बहुत प्यारा हो गया। देखो बच्चों पूरा क्लीन हो गया। चलो इसको लोड करते हैं बच्चों। ये तो लोड हो गया बच्चों, एक और टॉयस को लोड करेंगे। ये देखो बच्चों, ये कितना छोटा व्हीकल्स है बच्चों, और देखो गंदा कितना हो गया है। ये वाइट है और गंदा से बहुत गंदा हो गया है मिट्टी के कारण। चलो ओह माय गॉड, देखो कितना प्यारा लग रहा है ना बच्चों, एकदम न्यू हो गया है। चलो बच्चों इसको भी क्लीन कर लिए, इसको लोड करते हैं, फिर रोड से हमको पार करेंगे बच्चों। ये देखो बच्चों इस पे लोड कर दिए। ओ माय गॉड बच्चों, ये भी रैम को पार कर गया बच्चों। देखो बच्चों बहुत मजा आ गया ना बच्चों। चलो बच्चों और भी व्हीकल्स को लाते हैं और फिर रोड से रैम को पार कराएंगे बच्चों, बहुत मजा आने वाला है बच्चों। चलो बच्चों देखते हैं बच्चों। चलो बच्चों।